আচ্ছা দাদা, খালি একটা হ্যাঁ, কথা জিজ্ঞেস করার ছিল, এই এক মিনিট তিনি বলে। দাঁড়ান। ঠিক আছে, ওকে, তো লাস্ট সেশন হমনে ক্যা ডিসকাস কিয়া থা অ্যাবাউট আ ট্রেন্ড। হোয়াট ইজ ট্রেন্ড? ট্রেন্ড মে বি অফ মিন্স ওয়েন এ প্রাইস মুভস ইন এ পার্টিকুলার ডাইরেকশন, দ্যাট ইজ কল্ড আ ট্রেন্ড। নাও আচ্ছা দ্য ট্রেন্ড মে বি আপ ট্রেন্ড অর ডাউন ট্রেন্ড অর সাইডওয়েজ। নাও দেখো, আবি কে হো রা কি ক্যা ক্যা ক্যারেক্টারিস্টিক্স হতা হ্যায় আপ ট্রেন্ড কা, ক্যা ক্যা ক্যারেক্টারিস্টিক্স হতা হ্যায় ডাউন ট্রেন্ড কা, এন্ড সাইডওয়েজ কা ক্যা ক্যা ক্যারেক্টারিস্টিক্স। আপ ট্রেন্ড মে ক্যা হোগা প্রাইস ওয়েন ইজ ইন আপ ট্রেন্ড, ইট উইল রেগুলারলি মেক হায়ার হাই হায়ার লো। লিসেন, লো উইল নট ব্রেক দ্য প্রিভিয়াস লো, এন্ড দিস লো উইল নট ব্রেক দ্য প্রিভিয়াস লো, এন্ড দিস লো উইল নট ব্রেক দ্য প্রিভিয়াস লো, এন্ড সো অন। সিমিলারলি উইথ দ্য হাইস, দিস হাই উইল নট ব্রেক বিলো দ্য প্রিভিয়াস হাই, এন্ড দিস হাই উইল নট ব্রেক বিলো দ্য প্রিভিয়াস হাই, এন্ড সো অন। দিস ইজ অ্যাবাউট দ্য আপ ট্রেন্ড। অ্যাবাউট সিমিলারলি দ্য ডাউন ট্রেন্ড, ওয়েন দ্য প্রাইসেস আর মেকিং লোয়ার হাই লোয়ার লো। হোয়াট ইট মিন্স বাই দ্যাট? দিস ইজ ওয়ান লো, লো ওয়ান, অ্যান্ড দিস ইজ হাই ওয়ান। নেক্সট, লো টু ইজ লোয়ার দেন দ্য প্রিভিয়াস লো, লো থ্রি ইজ লোয়ার দেন দ্য প্রিভিয়াস লো, লো ফোর ইজ লোয়ার দেন দ্য প্রিভিয়াস লো, অ্যান্ড সো অন। সিমিলারলি হাই টু ইজ লোয়ার দেন হাই ওয়ান, হাই থ্রি ইজ লোয়ার দেন হাই টু, অ্যান্ড সো অন। দ্যাট মিন্স ইট ইজ কল্ড লোয়ার হাই লোয়ার লো। ইন ডাউন ট্রেন্ড ইট ইজ কল্ড লোয়ার হাই লোয়ার লো, ইন আপ ট্রেন্ড ডেট ওয়াজ কল্ড হায়ার হাই হায়ার লো। দ্যাট ওয়াজ দ্য সিম্পলেস্ট কনসেপ্ট। অ্যান্ড হোয়াট ইজ মিন বাই সাইডওয়েজ? সাইডওয়েজ এ ক্যা ক্যা হতা হ্যায়, কবি লো কো তোরেগা কবি হাই কো তোরেগা, দের ইজ নো অর্ডার। ইহাঁ পে ক্যা হ্যায় কি এক অর্ডার হ্যায়, আইদার হাইজ নিচে আ রা হ্যায় লোজ নিচে আ রা হ্যায়, অর হাইজ উপর যা রা হ্যায় উপর হি উপর যা রা হ্যায়, লোজ ভি উপর হি উপর যা রা হ্যায়। জেসে হম লোগ জব সিঁড়ি সে উপর যাতে হ্যায় তো কন্টিনিউসলি এক কে বাদ এক ধীরে ধীরে চড়তে যাতে হ্যায়। সিমিলারলি জব হম বিল্ডিং কে স্টেয়ার কেস সে নিচে আতে হ্যায় নন স্টপ নিচে চলতে যাতে হ্যায়, দ্যাট ইজ আপ ট্রেন্ড এন্ড ডাউন ট্রেন্ড। সাইডওয়েজ ট্রেন্ড মে ক্যা হোগা আপকা কবি এক হাই বানায়া, ফির হাই কো তোরা, ফির নিচে আকে লো কো তোরা, ফির এক হাই বানা কে ফির লো কো তোরা, ফির হাই কো তোরা, কবি হাই কো তোরেগা কবি লো কো তোরেগা। হোয়ার ইজ এস পার দ্য ট্রেন্ড, এস পার দ্য ট্রেন্ড আপ ট্রেন্ড হোগা তো এক হাই প্রিভিয়াস হাই কো তোড়না নিয়ে চাইয়ে, এক লো প্রিভিয়াস লো কো তোড়না নিয়ে চাইয়ে। ডাউন ট্রেন্ড মে হোনে সে এক হাই প্রিভিয়াস হাই কো পর ব্রেক নেই করনা চাইয়ে, এক লো প্রিভিয়াস লো কো ব্রেক নেই করনা চাইয়ে। ইহাঁ পে সাইডওয়েজ মে ক্যা হোগা কবি হাই তোরেগা তো ফির ইহাঁ তক আয়া, ইস ফির ইহাঁ কা জো লো হ্যায় প্রিভিয়াস লো কো তোড় দিয়া, ফির এক হাই বনা জো প্রিভিয়াস হাই কো তোড় নেই পায়া, ফির লো কো তোড়া, ফির হাই কো তোড়া। মিন্স কোই অর্ডার নেই হ্যায়, দ্যাট মিন্স ইটস সাইডওয়েজ। আপ টু দিস ইজ ক্লিয়ার? ইটস জাস্ট এ রিভিশন। Yes, sir. Clear. ওকে, এনি কোয়েশ্চেন ইউ আর হ্যাভিং? No, no question, sir. নাও ইয়ে তো হো গিয়া, জব হম কবি স্টেয়ার কেস সে উপর চলতে যায়েঙ্গে ইয়া স্টেয়ার কেস সে সিঁড়ি সে নিচে আতে যায়েঙ্গে। আজকে টপিক হোগা কি রিভার্সেল কেসে হতা হ্যায়, ইয়ে ট্রেন্ড রিভার্সেলস।
आज आज जो हम दिखाएंगे ये इनफाइनाइट टाइम के लिए तो ट्रेंड रिवर्सल। तो इनफाइनाइट टाइम के लिए तो प्राइस ऊपर ऊपर ही ऊपर चल नहीं पाएगा, कभी ना कभी एक कुछ रिवर्सल आएगा। और कोई भी चीज अंटिल एनालाइज द स्टॉक प्राइस द कंपनी हैज क्लोज्ड, नॉन स्टॉप नीचे का नीचे आ नहीं पाएगा, नेगेटिव में जा नहीं पाएगा, मैक्सिमम जीरो, इसके नीचे जा नहीं पाएगा। जीरो के बाद क्या होगा, कंपनी क्लोज हो जाएगा। तो कहने का मतलब कुछ भी चीज इनफाइनाइट टाइम के लिए अप मूव या इनफाइनाइट टाइम के लिए डाउन मूव नहीं हो सकता है। तो कभी अप मूव में चलते चलते फिर डाउन मूव हो सकता है, कभी डाउन मूव में चलते चलते रिवर्स करके अप मूव जा सकते हैं, यानी यानी अप ट्रेंड में कन्वर्ट इनटू डाउन ट्रेंड एंड डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट इनटू अप ट्रेंड। अप ट्रेंड में कन्वर्ट इनटू डाउन ट्रेंड और डाउन ट्रेंड में कन्वर्ट इनटू अप ट्रेंड, वो कैसे होगा, दैट इज कॉल्ड द ट्रेंड रिवर्सल। एंड नॉट ओनली अप ट्रेंड कन्वर्टिंग इनटू डाउन ट्रेंड, इवन अप ट्रेंड कन्वर्टिंग टू साइडवेज और डाउन ट्रेंड में कन्वर्टिंग टू साइडवेज। तो ये जो टॉपिक, दो टॉपिक आज हम डिस्कस करेंगे, एक है ट्रेंड रिवर्सल्स, ट्रेंड रिवर्सल में आप ट्रेंड में चलते चलते फिर नीचे कैसे आएगा या नीचे से चलते चलते फिर ऊपर कैसे जाएगा, एक ये हो गया। दूसरा वाला पार्ट है कि ऊपर चलते चलते फिर साइडवेज कैसे बनेगा या नीचे चलते चलते फिर साइडवेज कैसे बनेगा, हाउ अंडर व्हाट कंडीशंस, उसको हम आज डिस्कस करेंगे। तो लाइन चार्ट से ही हम डिस्कस करेंगे उसको। अभी दिस इज क्लियर कट अप ट्रेंड, राइट? यस हाँ, नाउ अंडर व्हाट कंडीशन दिस अप ट्रेंड विल कन्वर्ट इनटू डाउन ट्रेंड। तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, ये अप ट्रेंड हो रहा है, अभी अगर कंटिन्यूअसली हायर हाई हायर लो बनाता रहेगा तो चलता रहेगा, लेकिन रिवर्स क्या होगा, रिवर्स से पहले एक साइडवेज आएगा, एक नीचे मारेगा फिर एक अप मारेगा जो आप प्रीवियस हाई को तोड़ नहीं पाएगा। दैट मींस व्हाट, एक डाउट क्या ये अप ट्रेंड बरकरार है या नहीं। उसके बाद क्या कर सकता है, ये जो स्विंग लो है रिसेंट लो को तोड़ेगा, लो तोड़ेगा, दैट मींस ये जो फैशन या ट्रेंड है हायर है हायर लो, यहाँ पे आने के बाद इस जगह पे आने के बाद हायर हाई बना नहीं पाया, रेदर यहाँ पे क्या किया, लोअर हाई को तोड़ दिया, ब्रेक कर दिया। सो ये जो ट्रेंड है, ट्रेंड में कुछ चेंजेस है, दैट इज कॉल्ड द ट्रेंड रिवर्स। तो यहाँ पे क्या होगा, आपका चलते चलते एक हाई बनाएगा जो हाई प्रीवियस हाई को बना तोड़ नहीं पाएगा, उसके बाद क्या होगा, रेदर ब्रेकिंग द हाई मेक देयर बाय मेकिंग फ्रेश हाई, इट विल ब्रेक द रिसेंट लो। उसके बाद जनरली ये एक साइडवेज फेज में जाते, साइडवेज फेज में क्या होगा, थोड़ा सा कभी हाई को तोड़ेगा कभी लो को तोड़ेगा, समथिंग लाइक दैट। एंड आफ्टर दैट ये लोअर हाई लोअर लो फॉर्मेशंस में आ जाएगा, यानी अप ट्रेंड इन मोस्ट ऑफ द केसेस फॉलोड बाय साइडवेज एंड देन डाउन ट्रेंड, एक्सेप्शनल केसेस में अप ट्रेंड विल डायरेक्टली स्विच ओवर टू डाउन ट्रेंड। तो ये हो गया आपका
ट्रेंड रिवर्सल का इंडिकेशंस। इस जगह पे आने के बाद इसका कलर में चेंज कर देता हूं, इसका टेक्सचर चेंज हो गया। टेक्सचर इस लाइन के बाद इसका टेक्सचर चेंज हो गया। क्या हुआ? इट फेल टू ब्रेक द प्रीवियस, वेदर इट ब्रोक द प्रीवियस लो। सो इसका मतलब ये नहीं कि इमीडिएटली ये डाउन ट्रेंड में आ जाए, उसके बाद हमें देखना है क्या ये लोअर हाई लोअर लो बना रहा है। इफ इट इज मेकिंग लोअर हाई लोअर लो, देन द ट्रेंड इज इन डाउन ट्रेंड, फ्रॉम अप ट्रेंड टू डाउन ट्रेंड। बट अगर ये लोअर हाई लोअर लो नहीं बना रहा है, कभी हाई को तोड़ रहा है एंड कभी लो को तोड़ रहा है, दैट मीन्स व्हाट? इट्स एन इंडिकेशन ऑफ साइडवेज कंसोलिडेशन, एक कंसोलिडेशन। कंसोलिडेशन होने के बाद ये अगर लोअर हाई लोअर लो बनाते हैं, इन सच केस इट इज द ट्रेंड रिवर्सल। तो दिस इज क्लियर, इतना तक क्लियर है? हेलो, क्लियर ओके। नेक्स्ट इज डाउन ट्रेंड रिवर्सल, सेम लाइक दिस। ओके, पहले ये डाउन ट्रेंड में चलता ही जा रहा है। पहले हम कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं, उसके बाद हम एक्चुअल चार्ट में देखेंगे। यहाँ पे नॉन स्टॉप लोअर हाई लोअर लो बना रहा है। अभी इसको अगर अप ट्रेंड में जाना है तो पहले क्या करेगा, ये फ्रेश लो बनाना बंद करेगा, उसके बाद हाई को तोड़ेगा एंड देयर बाई कुछ एक साइडवेज कंसोलिडेशन करेगा। देन ये हायर हाई हायर लो फॉर्मेशंस बनाना चालू करेगा। सो डाउन ट्रेंड फॉलोड बाय साइडवेज कंसोलिडेशन फॉलोड बाय अप ट्रेंड, दिस इज द ट्रेंड रिवर्सल इन केस ऑफ ए डाउन ट्रेंड। क्लियर? कर सके। यहाँ पे और एक चीज हो सकता है कि आपका ये अप ट्रेंड के बाद साइडवेज मारेगा, फिर वो क्या करेगा, आपका दोबारा अप ट्रेंड कंटिन्यू करेगा, यानी वहां पे डाउन ट्रेंड नहीं होगा। ये हो गया आपका अप ट्रेंड, उसके बाद ये साइडवेज जिगजैग मूवमेंट, उसके बाद फिर ये कंटिन्यू इन द अप ट्रेंड। ये एक हो सकता है पॉसिबिलिटीज, दैट इज द नेक्स्ट वेरिएशन आई एम टॉकिंग अबाउट, अप ट्रेंड फॉलोड बाय साइडवेज एंड इंस्टेड ऑफ देयर आफ्टर नॉट फॉलोइंग लोअर हाई लोअर लो, इट मे अगेन कंटिन्यू। सो इट्स नॉट ए ट्रेंड रिवर्सल, ट्रेंड अप ट्रेंड साइडवेज एंड अगेन अप ट्रेंड। सिमिलरली इन डाउन ट्रेंड फॉलोड बाय साइडवेज कंसोलिडेशन, देन योर अगेन रिज्यूमिंग अर्लियर डाउन ट्रेंड, दिस इज द नेक्स्ट वेरिएशन। क्लियर अप टू दिस? यस तो इसको एक्चुअली प्राइस जो मूव होते हैं उसमें चार फेजेस होते हैं। एक होता है आपका एक्युमुलेशन, देन सेकेंड उसका एक्युमुलेशन के बाद बोलते हैं, याद नहीं आ रहा है,
है, वो वाला कॉन्सेप्ट में नेक्स्ट डिस्कस करूंगा। एक्चुअली आई वांटेड टू जस्ट इंटरलिंक अनदर कॉन्सेप्ट, वो वाला टर्म अभी, एक्युमुलेशन नो डिस्ट्रीब्यूशन, प्रॉब्लम, एक्युमुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन, उसके बाद ओ मार्कअप मार्कडाउन, करेक्ट, याद आ गया है। बेसिकली मूवमेंट में चार चीज होता है, एक्युमुलेशन, देन मार्कअप, देन डिस्ट्रीब्यूशन, देन मार्कडाउन। ये डिफरेंट फेजेस ऑफ ए प्राइस मूव, यानी व्हाट इट मींस, पहले ये एक साइडवेज में पड़ा रहेगा काफी टाइम के लिए, यानी यहाँ पे मेजर प्लेयर्स आर एक्युमुलेट। उसके बाद क्या होगा, एक हायर हायर लो पे मार्कअप, यानी प्राइस ऊपर जाएगा। ऊपर जाने के बाद यहाँ पे फिर डिस्ट्रीब्यूट होगा प्राइस, उसके बाद फिर मार्क डाउन, यानी नीचे की तरफ आएगा। दीज आर द फोर फेजेस ऑफ ए प्राइस मूव, सिमिलर टू व्हाट आई डिस्कस्ड हियर, ट्रेंड रिवर्सल, अप ट्रेंड फॉलोड बाय साइडवेज मूवमेंट, देन फॉलोड बाय डाउन ट्रेंड। अप ट्रेंड से पहले एक एक्यूमुलेशन होगा प्राइस, वायर बिगर प्लेयर्स विल एक्यूमुलेट द प्राइस, दे आर आफ्टर, वंस दे आर एक्यूमुलेशन इज ओवर, मार्केट विल मूव, स्टार्ट मूविंग हायर, दैट इज द मार्कअप। एक बार हो गया अपना, मीन्स जो एनालिसिस के बेसिस पे लोग इस लेवल पे, इस फेज पे एक्यूमुलेट किया, यानी माल को उठाया, जिसको बोलते कि उठा ले ये रेंज, उसके बाद उनका टारगेट एक सर्टेन लेवल तक है, 1x, 2x, 3x, 4x जो भी है, उसके बाद जब काम खत्म हो जाएगा, दे विल नॉट डंप द ऑल द स्टॉक्स इन ए सिंगल, वो लोग इमीडिएटली डंप मार्केट में नहीं करेंगे। मार्केट में डंप करेंगे तो ऐसा आ जाएगा प्राइस, ऐसा नहीं होता है, क्या करेगा उसके बाद, धीरे धीरे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, यानी जो हैंड्स है वो चेंज होगा। ये लोग जब यहाँ पे एक्यूमुलेट किए थे, ये लोग यहाँ पे पकड़ाएंगे रिटेलर्स, आपके और हमारे जैसे छोटे छोटे रिटेलर जो है उनको यहाँ पे पकड़ाएंगे। इस टाइम पे जब एक्यूमुलेट करेगा, किसी को पता नहीं होगा कि प्राइस में क्या हो रहा है, कोई हलचल नहीं, कोई मूवमेंट भी नहीं होगा, साइलेंटली एक्यूमुलेट। उसके बाद धीरे धीरे ये एक्यूमुलेट होना चालू, ए मार्कअप होना चालू करेगा, तब धीरे धीरे एक पर्टिकुलर सेगमेंट अवेयर होंगे कि ये ऊपर जा रहा है, ये 200 मूविंग पीरियड के ऊपर जा रहा है, ये बैंड वर्क कर रहे हैं, ये कर रहा है, वो कर रहा है। उसके बाद इस लेवल पे, डिस्ट्रीब्यूशन लेवल पे जब आएगा, तब जाके गली नुक्कड़ के जो पनवाला है वो भी बोलेगा कि ये स्टॉक उठा ले, इतना ये ऑलरेडी यहाँ से यहाँ तक आया है, फिर ये ऊपर जाएगा। जब हर गली के बच्चे बच्चे बोलेंगे कि ये शेयर उठा ले, ये बहुत अच्छा देगा, ऑलरेडी खेल हो चुका है, यानी दैट इज द टाइम व्हेन दीज बिग इन्वेस्टर्स विल स्टार्ट डिस्ट्रीब्यूटिंग, मींस शेकिंग हैंड्स। वो लोग क्या करेगा, अपना माल हम लोगों को चिपकाएगा, रिटेलर्स को, छोटे मोटे रिटेलर्स, जब पूरा चिपक जाएगा उसके बाद मार्कडाउन, मार्कडाउन इज नथिंग बट अ डाउन ट्रेंड। ये मार्कडाउन खत्म हो गया, मार्कडाउन जब खत्म हो जाएगा उसके बाद फिर यहाँ पे, जब पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा, यहाँ पे रिटेलर माल लेके हाई तोबा कर रहे हैं, अरे यार हमने यहाँ पे लिया, वहीं से टर्न मार, टर्न मारने के बाद एक नीचे आता गया आता गया, किसी ने यहाँ पे कट किया, किसी ने यहाँ पे कट किया, किसी ने पकड़ के रखा, ठीक है चलो देखेंगे जीरो होने, उसके बाद ये फिर एक्यूमुलेशन लेवल पे आना है। एक्यूमुलेशन हो गया, फिर मार्कअप होगा, मार्कअप होने के बाद फिर डिस्ट्रीब्यूशन, देन योर मार्क डाउन, एंड सो दीज आर द फोर फेजेस ऑफ ए प्राइस मूवमेंट। अभी ये लेवल पे कैसे पता चलेगा कि ये एक्यूमुलेशन हो रहा है,
या डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है उसमें बाद में पता चलता है। अगर प्राइस ऊपर चला गया तो क्या होगा, इट्स एन एक्युमुलेशन। लेकिन इस लेवल से फिर नीचे आ गया, यानी ये हो गया डिस्ट्रीब्यूशन, माल और किसी को चिपका दिया। इस लेवल पे ये वाला जो फेज है जो हम अभी डिस्ट्रीब्यूशन बोल रहे हैं, ये डिस्ट्रीब्यूशन कब पता चलेगा, जब प्राइस इधर आ जाएगा, यानी यहाँ पे माल खाली कर दिया, अपना गोडाउन, अपना इन्वेंट्री, अपना डीमेट अकाउंट खाली कर दिया। लेकिन यही जो हम लोग डिस्ट्रीब्यूशन बोल रहे हैं, इट में भी सेकेंड लेवल ऑफ एक्यूमुलेशन। अगर प्राइस इसके एक्यूमुलेशन के बाद फिर मार्कअप होना चालू करे, देन इट इज द सेकेंड लेवल ऑफ एक्यूमुलेशन। यानी कौन सा एक्यूमुलेशन है, कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन है, किसी को हवा नहीं चलता है। एंड आफ्टर ए फॉलो थ्रू ऑन द अप साइड इट इज एन एक्यूमुलेशन, ऑन द डाउन साइड इट विल कंसिडर्ड एज ए डिस्ट्रीब्यूशन। तो व्हाट इज एक्यूमुलेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, मैंने यहाँ पे क्यों डिस्कस किया, बिकॉज इसके साथ रिलेटेड है अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड, साइडवाइज मूवमेंट। एक्यूमुलेशन इज नथिंग, एक्यूमुलेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन इज नथिंग बट योर कौन सा होगा आप बताओ, अप ट्रेंड होगा, डाउन ट्रेंड होगा या साइडवाइज होगा, एक्यूमुलेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन। नहीं समझा क्या बोल रहा है। एक्यूमुलेशन एक्यूमुलेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन, इज इट ए अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और साइडवेज? डाउन ट्रेंड कैसे डाउन ट्रेंड होगा, ये देखो, ये वाला आई एम टॉकिंग अबाउट ओनली द, आई एम दिस टॉकिंग अबाउट पोर्शन। ओनली द एक्यूमुलेशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन। मार्कअप मार्क डाउन तो भूल जाओ, अच्छा ये वाला अगर करेंगे, सपोज वो छोड़ दो, अभी ये बताओ इट्स इट मे बी एन एक्यूमुलेशन और मे बी ए डिस्ट्रीब्यूशन। कैसे पता चलेगा, अगर ये फेज के बाद मार्केट ऊपर जाता है तो ये एक्यूमुलेशन हो जाएगा, इस फेज के बाद अगर मार्केट नीचे आता है देन इट विल बी कंसिडर्ड एज ए डिस्ट्रीब्यूशन। बट ये जो एक्यूमुलेशन हो या डिस्ट्रीब्यूशन हो वो तो बाद में पता चलेगा, लेकिन अभी लेट अस कंसीडर इट एज आइदर एन एक्यूमुलेशन और ए डिस्ट्रीब्यूशन। ये हमने तीन डिस्कस किया था, अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड एंड साइडवेज, ये कौन सा है? ये होगा कौन सा आपका, ट्रेंड है? ये एक्यूमुलेशन एक्यूमुलेशन पीरियड होगा ये। ना ना, दैट इज फाइन, ये तो एक्यूमुलेशन या डिस्ट्रीब्यूशन है, लेकिन हमने ट्रेंड, तीन ट्रेंड डिस्कस किया था ना, अप ट्रेंड, अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड एंड साइड। ट्रेंड एंड साइडवेज। तो इस जगह पे ये कौन सा होगा, ये जो एक्यूमुलेशन हो या डिस्ट्रीब्यूशन, या अप ट्रेंड है, डाउन ट्रेंड है या साइडवेज? अभी अगर इफ आई गो अकॉर्डिंग टू द ग्राफ देन आई थिंक इट्स अ साइडवेज चार्ट। करेक्ट, इससे साइडवेज। ये एक्यूमुलेशन होगा तो मार्कअप होगा उसके बाद, बराबर। ये मार्कअप क्या, अप ट्रेंड है या डाउन ट्रेंड है? करेक्ट, अभी तो ये अप ट्रेंड हो गए हैं। उसके बाद एस पार थ्योरी एक डिस्ट्रीब्यूशन आएगा। ये डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड और साइडवेज? ये आपका डाउन ट्रेंड तो नहीं होना चाहिए, ये साइडवेज होना चाहिए। करेक्ट, साइडवेज हो गया। इसके बाद क्या होगा, अगर मार्क डाउन होगा तो ये क्या हो गया, ये तो अभी आपका ये डाउनवर्ड ट्रेंड हो गया। डाउन। ये फेज के बाद डाउन ट्रेंड हो सकता है, नहीं तो फिर ये ऊपर भी जा सकता है। इन सच ए केस ये क्या होगा, सेकंड केस में क्या होगा, ये वाला ऊपर जो गया है इसको क्या बोलेंगे, अप ट्रेंड बोलेंगे, डाउन ट्रेंड बोलेंगे या साइडवेज बोलेंगे? सो दिस इज एन अप ट्रेंड, दिस इज अ क्लियरली एन अप ट्रेंड। करेक्ट करेक्ट।
हमने यहाँ पे दो कॉन्सेप्ट को क्लब किया। पहला है अप ट्रेंड, देर इज नो डाउट आई बिलीव, देन डाउन ट्रेंड एंड साइडवेज। उसके बाद फोर फेज ऑफ ए प्राइस एक्शन। फोर फेज क्या है? एक्यूमुलेशन, डिस्ट्रीब्यूशन, मार्कअप एंड मार्कडाउन। दोनों को मैं क्लब करने का प्रयास कर रहा हूं टू गिव एन आइडिया। तो उसमें हमने क्या बोला, ये इट मे बी एन एक्यूमुलेशन और ए डिस्ट्रीब्यूशन। कब होगा, कैसे हम इसको एक्यूमुलेशन या डिस्ट्रीब्यूशन डिफाइन करेंगे? अगर प्राइस ऊपर चला जाता है उसके बाद मार्कअप हो जाता है तो इट विल कंसिडर्ड एज क्या होगा? ये जो ये आपका ये साइडवेज साइडवेज वाला को क्या बोलेंगे, एक्युमुलेशन बोलेंगे या डिस्ट्रीब्यूशन बोलेंगे? डिस्ट्रीब्यूशन होगा कैसे, ऊपर चला गया ना मार्केट? अच्छा देन इट विल बी एन एक्यूमुलेशन एक्यूमुलेशन होके ये ऊपर जा रहा है अगर ऊपर जाता है देन इट विल कंसीडर्ड एज एन एक्युमुलेशन। मैं जानबूझ के इसको यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया है सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट इज हैपनिंग। ये एक्यूमुलेशन है या डिस्ट्रीब्यूशन है कब पता चलेगा? एक बार ऊपर जाता है या नीचे आता है उसके बाद। मान लो ये मूवमेंट के बाद ये नीचे आ गया, इट विल बी कंसिडर्ड एज एक्यूमुलेशन और डिस्ट्रीब्यूशन? डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन। सो कॉन्सेप्ट इज क्लियर, नाउ इट इज क्लियर राइट? तो अभी हम क्या करेंगे, अभी प्राइस एक्शंस में आएंगे, ठीक है? एक्चुअल चार्ट में आके हम इसको देखने का प्रयास करेंगे। इसमें हम क्या करेंगे, बाकी सब को हटा देते हैं। सब हटा दिया, इसको हम क्या करेंगे, लाइन चार्ट बना देंगे। तो अभी यहाँ पे हम प्राइस को देखने का प्रयास करें। ये वाला लेवल साइडवेज, दिस लेवल इज साइडवेज, इज इट क्लियर? यस इट मे बी ए एक्यूमुलेशन और मे बी ए डिस्ट्रीब्यूशन, हमें पता नहीं। क्लियर? लेकिन उसके बाद क्या हुआ यहां तक? इस लेवल तक क्या हुआ, कैसा ट्रेंड है? अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड, साइडवेज, कौन सा है? अप ये अप ट्रेंड है ये अप ट्रेंड। ट्रेंड है ये ये यहां पे आने के बाद इसको हम क्या बोलेंगे, एक्यूमुलेशन या डिस्ट्रीब्यूशन? ये एक्यूमुलेशन है ये डिस्ट्रीब्यूशन करेक्ट। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा साइडवेज गया, थोड़ा सा लोअर हाई लोअर लो बनाना है। कभी एक शॉर्ट स्पेल का, एक छोटा स्पेल का एक साइडवेज मूव भी आया, डाउनवर्ड मूव भी आया फ्रॉम दिस लेवल टू दिस लेवल, लोअर हाई लोअर लो। फिर ऊपर ऊपर जाने का प्रयास किया यहां तक, फिर अप मूव मारा, बीच बीच में साइडवेज भी था थोड़ा बहुत, यानी एक्यूमुलेशन, मार्कअप, साइडवेज, देन अगेन मार्कअप। फिर उसके बाद क्या हुआ, यहां पे मार्कडाउन आया। यहाँ पे क्या हुआ, मार्कडाउन और डाउन ट्रेंड। इज इट अ डाउन ट्रेंड? ये जो एरिया है, इज इट अ डाउन ट्रेंड? करेक्ट। Yes, it's a downtrend. But it's a distribution also, right? द डिस्ट्रीब्यूशन ऊपर में आया, यहाँ पे हल्का सा एक डिस्ट्रीब्यूशन किया, उसके बाद डाउन ट्रेंड आ गया। डिस्ट्रीब्यूशन में साइडवेज मूव रहेगा, ट्रेंड नहीं रहेगा। Okay.
उसके बाद यहाँ पे ये हो गया, उसके बाद आप देखो इस एरिया पे एक साइडवेज मूव आया बराबर, बराबर देन ऊपर जाने का प्रयास किया। अभी ट्रेंड चेंज कहाँ पे हुआ? इस जगह पे हुआ। आज का हमारा टॉपिक क्या है? ट्रेंड रिवर्सल। ट्रेंड रिवर्सल में हमने क्या बोला था कि पहले एक हायर हाई हायर लो बनाएगा, उसके बाद एक पॉइंट में जाके ये हाई को तोड़ नहीं पाएगा बट लो को तोड़ देगा, देन लोअर हाई लोअर लो फॉर्मेशन। दैट वाज द ट्रेंड रिवर्सल। क्लियर? यस क्लियर। तो यहाँ पे क्या हुआ? इस पॉइंट तक गया, ये पॉइंट तक प्राइस आया, उसके बाद लो मारा, उसके बाद जब हाई मारा वो हाई प्रीवियस हाई को तोड़ नहीं पाया। क्लियर? क्लियर क्लियर। फिर लो को तोड़ा, थोड़ा सा ऊपर नीचे किया साइडवेज मूव, उसके बाद क्या किया? लोअर हाई लोअर लो। यहां तक क्लियर? अभी यहाँ पे एक डाउन ट्रेंड था, उसके बाद आपका एक अप ट्रेंड आया, फिर छोटा छोटा अप ट्रेंड आया, छोटा डाउन ट्रेंड आया, फिर अप ट्रेंड आया। अभी हम देखेंगे ट्रेंड रिवर्सल कैसे हुआ। सपोज यहाँ पे ये वाला जगह पे क्या एक छोटा डाउन ट्रेंड है फ्रॉम दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट, यानी आपका 8 मार्च से 28 मार्च तक एक डाउन ट्रेंड है, उसके बाद ट्रेंड रिवर्सल कैसे हुआ वो हमें देखना है। तो क्या हुआ, ये एक लो था, ये एक लो था, लो के बाद एक फ्रेश लो बनाया जो आपका प्रीवियस लो को तोड़ नहीं पाया। ये एक लो था, ये एक लो था, उसके बाद यहाँ पे एक लो बनाया जो आपका प्रीवियस लो को तोड़ नहीं पाया। इज इट क्लियर? दैट यह मींस देखिए ट्रेंड रिवर्सल। उसके बाद हायर हाई हायर लो बना के ऊपर गया, ये एक अप ट्रेंड हो गया यहाँ पे। अभी अभी क्या है, इसमें ट्रेंड रिवर्सल के लिए हमें क्या देखना है? यहाँ से एक छोटा सा एक अप मूव मारना है, मारने के बाद फिर नीचे को तोड़ेगा, देन लोअर हाई लोअर, सो इट विल बी अ डाउन ट्रेंड। अप टू दिस इज क्लियर? हेलो, अप टू दिस इज क्लियर? हेलो जार, हेलो नेटवर्क गड़बड़ है क्या? हेलो हेलो, एम आई ऑडिबल? हेलो, হ্যালো, হ্যালো, হ্যাঁ, হ্যাঁ দাদা, একটা কল এসেছিল, তো ইট গট ওকে ওকে ডিসকানেক্টেড, ওকে ওকে ওকে, সো রিয়েলি সরি ট্রেন্ড ফর দি ইনকনভিনিয়েন্স। ট্রেন্ড রিভার্সাল ইজ ক্লিয়ার? হ্যালো, হ্যাঁ দাদা, রিয়েলি সরি ফর দি ইনকনভিনিয়েন্স। না না, ওকে, বাত হো গিয়া আপকা? हाँ दादा, हो गया हो गया। तो ट्रेंड रिवर्सल इज क्लियर? हेलो दादा,
एंड रिवर्सल इज क्लियर आज का जो टॉपिक था. यस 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 वेरी मच. अप्स सो एंड ये डाउन, साइडवेज, अप डाउन. एग्जैक्टली ये पहले आप लाइन चार्ट में देखोगे, उस बार एक बार अगर आपका आंख फिक्स हो गया तो इसको आप कैंडल में भी कन्वर्ट कर सकते. ये कैंडल है, अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, देखो क्लियर कट, क्लियर कट. यहाँ पे जाके देखो ये जो लो है, यहाँ पे एक लो बनाया हुआ है जो प्रीवियस लो को तोड़ नहीं पाया, इस लो को तोड़ नहीं पाया, देन स्टार्टेड मेकिंग हायर एंड हायर. यहाँ पे आने के बाद एक छोटा स्मॉल डाउन मूव आया, फिर छोटा स्मॉल डाउन मूव के बाद एक स्विंग लो बनाया, देन एक लो था जो स्विंग लो को तोड़ नहीं पाया, दैट इज द फर्स्ट अलर्ट. उसके बाद जैसे हायर आई, हायर का फॉर्मेशन आया, दैट इज व्हाट, ये ट्रेंड चेंज. अभी क्या करेंटली ट्रेंड चेंज क्लियर नहीं है, क्योंकि ये ट्रेंड चेंज हुआ या नहीं हुआ दैट इज नॉट सर्टेन. क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक हाई है और उसके प्रीवियस जो लो आपका यहाँ पे है. तो अभी क्या करना है, एक फ्रेश एक लो बना के ये यहाँ पे बनाएगा या यहाँ पे बनाएगा, वी डोंट नो. फिर एक छोटा सा आप मारेगा, फिर लो को तोड़े, फिर देन लोअर हाई लोअर, तो ट्रेंड रिवर्सल इज क्लियर. ठीक है आपका यहाँ तक? क्लियर ओके. और एक छोटा सा चार्ट कुछ किसी का भी देख लेते हैं आपका, इसका देखते हैं. यहाँ पे काफी कुछ मार्किंग्स है, पहले लाइन चार्ट में आ जाते हैं. ये देखो इस लेवल से इस लेवल तक नॉनस्टॉप लोअर हाई लोअर लो बनाया, फिर यहाँ पे एक लो बनाया जो प्रीवियस लो को तोड़ नहीं पाया, देन हायर हाई हायर लो. उसके बाद क्या हुआ, आप देखो यहाँ पे एक हाई बनाया एंड यहाँ पे एक लो बनाया, फिर हाई जो बना ऊपर का, ये जो हाई